वेरी गुड मॉर्निंग। मैं जा रहा हूँ अपनी बाइक की थर्ड सर्विस कराने। एक्चुअली थर्ड सर्विस हो चुकी थी, लेकिन मेरा ड्यू पीरियड के पहले, क्योंकि थोड़े बहुत इश्यूज थे क्लच प्लेट में, तो अभी 1000 किलोमीटर पहले ही सर्विस हुई है। लेकिन जो बजाज का ऑफिशियल सर्विस होता है वो 10,000 किलोमीटर 9,000 के बाद से स्टार्ट हो जाता है। आप देख सकते कि इधर जो लोगो आ गया है सर्विस इंडिकेटर का। तो सर्विस सेंटर में जा रहा हूँ घाटकोपर में, लेकिन वहाँ जाने से पहले मेरे को थोड़े जो हैंड गार्ड्स लगे, नकल गार्ड्स, वो पेंट करवाने देने, क्योंकि सर्विस सेंटर वाले थोड़े, क्या पता, लास्ट टाइम 2-3 दिन कंज्यूम कर दिए थे उन्होंने। तो ये थोड़ा आप देख सकते हैं, थोड़ा गंदा लग रहा है। ये जो ऑरेंज सा है मेरे हैंड गार्ड्स, एक्चुअली मेरे को ब्लैक कलर्स में मिले नहीं थे, तभी तो उसको ब्लैक पेंटेड करा दिया था मैंने ऑरेंज गार्ड को। तो अब इसको मैं मैकेनिक, लोकल मैकेनिक से निकाल के इसको पेंट करवाने दे दूंगा अपनी गाड़ी की सर्विस में छोड़ने के बाद। सो हियर आई एम इन माय लोकल एरिया ओनली। देखते हैं मैकेनिक है कि नहीं है। So guys, I'm done with removing those ugly guards. उसके बिना मेरे को बाइक ज़्यादा अच्छी लग रही है, थोड़ा नेकेड लुक फील आ रहा है। हाँ, तो मैं जब हूँ घाटकोपर में है बजाज सर्विस सेंटर। वैसे तो लोअर परेल में भी है, लेकिन वहाँ पे डोमिनार सर्विस नहीं होता है। आई स्टे एट मसगांव। सो अंधेरी मेरे को जमा नहीं, थोड़ा स्टाफ अच्छा नहीं लगा। मैंने जो जैसा रिस्पॉन्स था उनका, कस्टमर सपोर्ट जैसा बोलते हैं कि बात करना, समझना प्रॉब्लम को, वो थोड़ा मेरे को जमा नहीं। तो मैं हमेशा अपनी गाड़ी घाटकोपर में ही सर्विस कराता हूँ, और मोस्ट ऑफ ऑल ज़्यादातर घाटकोपर में ही कराते हैं, क्योंकि थोड़ा वहाँ पे स्टाफ समझ के रहता है क्या प्रॉब्लम्स हो रहा है, क्या हो रहा है करके। या फाइनली दोज अगली गार्ड्स आर गॉन। यहाँ पेट्रोल भी नहीं है ज़्यादा, लेकिन पहुँच जाएंगे इतने में तो घाटकोपर। 20-25 किलोमीटर्स है। क्लाइमेट भी बहुत अच्छा हो गया है। लाइक इट वाज रेनिंग 2 days अगो, साइक्लोन आने वाला था वैसा कुछ। सो इट्स बिन अ कोल्ड मॉर्निंग राइट नाउ। नहीं तो मुंबई में भाई 10 बजते ही इतना गर्मी होता है। अबाउट द बजाज सर्विस, मेरा एक्चुअली थोड़ा प्रॉब्लम था क्लच प्लेट से। प्लेट का चेम्बर है, वहाँ पे ऑयल रिसीव नहीं होता है, क्या मालूम कुछ तो इश्यूज थे मेरा। उन्होंने बोला कि एक बार चेंज करवा के देखो, शायद हो जाए प्रॉब्लम सॉल्व। तो बजाज ने मेरे को फ्री में क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट्स सब चेंज करवा के दे दिए। भले ही मेरे को इंजन ऑयल का ये तीसरी बार इंजन ऑयल डालूंगा मैं इसमें। 2 बार इंजन ऑयल क्लच प्लेट की वजह से ही चेंज करना पड़ा। अब देखते हैं, शायद वो प्रॉब्लम वापस ही रिपीट हो रही है, क्योंकि अगर ऑयल ही रिसीव नहीं हो रहा है, क्लच प्लेट ड्राई हो जाती है, और ड्राई के कारण वो क्लच प्लेट की लाइफ ख़त्म हो जाती है, और उसी के कारण है ना पिकअप एकदम कम हो जाता है। यानी गाड़ी जाती है 130, 140, 150 नो डाउट, लेकिन जो टाइमिंग रहता है ना फट से पिकअप का, जैसे जाना चाहिए गाड़ी वैसा नहीं जाती है, बहुत डिले आता है गाड़ी में। और जो पहले प्रॉब्लम आ रही थी, जैसा जो जर्किंग प्रॉब्लम थी, जो फर्स्ट लॉट में डोमिनार गए थे, मोस्ट ऑफ द पीपल को जर्किंग प्रॉब्लम थी, वो की सॉल्व हो गई है, क्योंकि आप गाड़ी जर्क नहीं करती। पहले कॉन्स्टेंटली 3000 से 4000 RPM पे चलाते रहो गाड़ी, तो कंटिन्यूसली वो जर्क होती थी गाड़ी। और थोड़ा सा इश्यूज भी हुआ था। मैंने लास्ट सर्विस कुछ 8200 किलोमीटर्स पे की थी, तो तभी भी मेरे को एक इशू हो गया कि जो आगे का मेरा हेडलाइट है, वहाँ से आवाज़ बहुत आ रही है। पहले ने वाइब्रेशन की आवाज़ वहाँ से ज़रा भी नहीं आती थी, अब वाइब्रेशन की आवाज़ तो ऐसी आने लग गई है, क्या पता है। सब मैंने रास्ते में घूम के देखते कि कहाँ से आवाज़ आ रही है। और एक और उन लोग ने क्या मालूम क्या कर दिए, थोड़ा इशू है। अब मैं बताता हूँ, ये जैसे मेरा ब्रेक लीवर देख रहे,
ये देखो, ये फुल ब्रेक लीवर दबा हुआ है, भाई गाड़ी फुल स्पीड में चल रही है, आप देख सकते हैं। समझ रहे, ये इशू मेरे में आ गया है, कभी ब्रेक चलता है कभी नहीं चलता है, पता नहीं क्या कर दिए। ये देखो, यू कैन चेक हाउ इज माई ब्रेक लीवर वर्किंग, पूरा दबा हुआ है फिर भी गाड़ी चली जा रही है। अब इसको क्या सर्टेन पोजीशन पे खींचूँ तो नहीं चलता है। अब ये ऐसा चलेगा एग्जैक्ट स्ट्रेट, थोड़ा सा भी ऊपर या नीचे हो जाए तो ये देखो, ये फुल चल रहा है अब भी। ये देखो कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है। ये मैं सेकंड गियर में जा रहा हूँ। ये बहुत रिस्की है एक्चुअली। देखो, ये पूरा ब्रेक लीवर दबा हुआ है गाड़ी की, तो छोटे माइनर प्रॉब्लम है, हर एक बाइक्स में रहते हैं यार। बाइक है, इंजन है भाई, इंसान भी परफेक्ट नहीं रहते, इंजन को क्या एक्सपेक्ट करते हो यार। इंजन है, तुम यूज़ कर रहे हो, कुछ ना कुछ काम निकालेगी, लेकिन ये सब छोटी चीज़ें इग्नोर करने लायक है। हाँ, मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें प्रॉब्लम बताते हुए, मेरे को अच्छा भी नहीं लग रहा था, लेकिन जब खुद की कमाए हुए पैसे का पूरा पैसा डालते हैं। अब मैं तो ज़्यादा एज नहीं है, आई एम जस्ट 24 ईयर्स ओल्ड, तो खुद की पूरी कमाई 2 लाख रुपया डालना, और जस्ट मैंने मेरे मास्टर्स 1.5-2 साल पहले कंप्लीट हुआ है, तो मैंने मेरा पूरा 1 साल का इनकम मैं किसी बाइक पे डालता हूँ, तो मेरी भी कुछ एक्सपेक्टेशन रहती है कि भाई नई गाड़ी खरीदा हो, कम से कम 1 साल तो खर्चा नहीं देगी। अब वही नई गाड़ी लेके आप सर्विस सेंटर बार बार भागते हो कि भाई ये हो रहा है वो हो रहा है, और फिर उससे बड़ी ज़्यादा बुरा ये लगता है कि जो सर्विस सेंटर वाले बाइक्स बजाज अच्छी बनाती है भाई, ये बजट में तो कोई ABS डुअल चैनल ABS देता ही नहीं है। अभी हालांकि वो अपाचे आई है 310 RR, लेकिन 2,30,000 जाती है ऑन रोड, ये 1,85,000 वो भी 400 cc आपको नहीं मिलती है। अब वही देख देख के कॉम्प्रोमाइज़ कर लेता है आदमी, चल भाई इतना इधर एक्सपेंसिव किया, ये किया वो किया, लेकिन जब वो सर्विस सेंटर जाता है बंदा, जब बंदा सर्विस सेंटर जाता है तो वो थोड़ी एक्सपेक्टेशन से लेके आता है, क्योंकि जिस तरह बजाज एड्स दिखा रही थी जब प्रमोशन हुआ था इसका, दिसंबर में जब लॉन्च हुई थी गाड़ी, तो जब इसका प्रमोशन हुआ था तो तभी ऐसा बताया गया था कि ये प्रीमियम बाइक है। प्रीमियम बाइक है ना, पब्लिक खरीदती है तब उनको लगता है कि प्रीमियम बाइक, प्रीमियम सर्विस मिलेगा, कि थोड़ा प्रिविलेजेस देंगे, थोड़ा इंपॉर्टेंट देंगे कस्टमर, नॉर्मल कस्टमर से थोड़ा ज़्यादा अच्छे से ट्रीट करेंगे। अच्छे से ट्रीट है ना, बोलते हैं थोड़ा प्रायोरिटी ज़्यादा मिल जाती है आपको, ऐसे दे के जाएंगे दूसरे ब्रांड्स में, तो वो उम्मीद से लोग खरीदते हैं। और जब सर्विस सेंटर जाते हैं देखते हैं कि गिने चुने 2 या 3 मैकेनिक एक सर्विस सेंटर में रहते हैं, वो भी कैसा है, उन लोग 9 बजे बुला लेते हैं उनके मैनेजर्स, उनके जो मैकेनिक्स है जो सिर्फ डोमिनार के स्पेशलाइज है, वो 10:30-11 बजे तक के आते हैं। तो वो चीज़ खटकती है ना। हम लोग जो मीटअप्स ये सब होता है बीच में, बजाज वाले के पुणे से आए थे रिसर्च टीम, उन लोग ने जाना कि ये प्रॉब्लम फेस हो रही है, तो दे आर वर्किंग ऑन इट। सो और कुछ नहीं, बस बाकी मैं कहूँगा डोमिनार इज़ बेस्ट। लाइक तुम लोग ना हिमालयन, ऐसा मैं कोई ब्रांड को डिग्रेड नहीं कर रहा हूँ, दोनों के बीच में आ जाती है। एक ऑफ रोडर होता है, एक रेसिंग मोड होता है, ये दोनों के बीच में लाई करती है। लाइक टूरर गाड़ी है, पावर भी है, आपको तकलीफ नहीं आएंगी। आप RC ले लेते हो, फिर बाद में लॉन्ग टूर पे नहीं चले जाते हो। जो बंदे जाने वाले जाते हैं, लेकिन जो कंफर्टेबल सीटिंग पोजीशन है, राइडिंग पोजीशन है, वो हर एक चीज़ डिफर करती है। अब सोच रहे हैं कि 2 चार्जर क्यों, एक्चुअली ये मेरा चार्जर चाइनीज़ वाला चार्जर था, ये चला 2-3 महीने और रेनी सीजन था, मैंने कुछ प्रिकॉशंस ले लिए, तो इसका जो वेंट्स है वो सिर्फ यहाँ पे, ये सिर्फ एक कवर था, तो इसके अंदर पानी चले जाने से वो ख़राब हो गया है। तो मैं उसको एज ए मोबाइल होल्डर यूज़ करता हूँ। और ये दूसरा एक्यू चार्जर, ये कुछ 220 या 230 रुपये का लिया था मैंने, वो एज ए चार्जर यूज़ करता हूँ। जेब में ही फ़ोन रख दिया हूँ। MI फ़ोन है, बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है बाहर रखे तो ब्लास्ट भी हो जाए डर रहता है। ब्लास्ट तो नहीं होएगा ऐसा, लेकिन बहुत गर्म हो जाता है ना मैं जब भी ऐसा बाहर जाता हूँ।
अब ट्राई कर रहा हूँ, मैं सीख रहा हूँ मोटो ब्लॉगिंग की, कंटेंट ज़्यादा से ज़्यादा रखूँ। Punctured? Down there was not puncture wala. Here also it is. Once I climb the bridge, Yeah, it will be easy. thank you so much. Yeah. बेचारे की टायर पंक्चर हो गई थी गाड़ी। ब्रदरहुड रहना चाहिए यार, बाइकर है। अभी साउथ मुंबई में आप MH01 लास्ट जो साइबेरियन मीटअप पे गया था, उन लोग ने बोले थे कि MH01 वाले क्या मालूम कैसे राइडर्स थे, एकदम गाउटी क्या क्या बोले थे, एकदम बोलते ना रिस्पेक्ट नहीं करते, एकदम रफ चलाते। मैं प्रूव करना चाहता हूँ वो रॉन्ग बोल रहे भाई, अच्छे राइडर्स भी है MH01 में। हाँ मैं भी भगाता हूँ ऐसा वो, लेकिन ऐसा स्ट्रीट पे पब्लिक प्लेस पे मैं अवॉइड कर रहा हूँ। कम्युनिटी रहती है भाई, एक बदनाम इंसान पूरी कम्युनिटी को बदनाम कर देता है। या what is doing like ये कंस्ट्रक्शन। आगे के ब्रेक का ध्यान रखना। अरे हाँ, आगे के ब्रेक से याद आया मेरे को, मैं आपको कुछ डेमो दिखाने वाला था। थोड़ा सा स्ट्रीट के पार, हाँ ये देखो ये ब्रेक, और ये मेरी गाड़ी चल रही है, चले जा रही है मेरी गाड़ी। ये बहुत रिस्की चीज़ है मालूम है एक्चुअली, कि बंदा अचानक कभी पैनिक ब्रेक मारे। देखो 80 की स्पीड में पूरा लीवर दबा के रखा हो, और ये सर्विस होके मेरे 1000 किलोमीटर भी नहीं हुई है। 90 की स्पीड, कुछ फर्क नहीं पड़ता है। अब कोई बोले ऑयल कम है, क्या कम है, क्या पता, लेकिन क्या इशू है। लेकिन न्यू बाइक में तुम एक्सपेक्ट नहीं करते हो यार। एटलीस्ट 6 महीना तक तो नहीं, मेरे बाइक को खरीदे हुए 6 मंथ्स हो चुके हैं अभी। वो भी मैं ज़्यादा नहीं चला रहा हूँ जब से मेरे को क्लच प्लेट का इशू आया है। ये यार बचपन में देखा करता था इसी सब वैन्स, अंदर फ्री बुक्स रहती थी पढ़ने, फ्री खिलौने। ये एरिया में आती थी हमारे मसगांव में ऐसे टाइप्स के वैन। मौका नहीं मिला, बचपना चले गया यार। बेस्ट टाइम रहता है चाइल्डहुड, कोई चीज़ का टेंशन नहीं, कुछ नहीं, एक नंबर यार। बचपना याद दिला दिया। वाओ, शी इज राइडिंग CBR 250 and she is talking on phone. ये क्या है भाई, ये क्या है, इसे बोलते हैं दोस्ती। अब जल्दी मैं रॉयल इनफील्ड वालों के साथ भी राइड पे जाने वाला हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन मेरे को इनफील्ड वाले ग्रुप से ये आया कि डोमिनार वाला इनफील्ड के साथ आएगा क्या। बोला ऐसा कुछ नहीं है मन में, एडवर्टाइजमेंट दिल पे मत लो। भले ही हम बाइक ओन करते अलग अलग ब्रांड की, लेकिन सेम ब्रदरहुड शेयर करते यार। ये सब कंपनी का स्ट्रेटेजी है, एक दूसरे को नीचा गिराना। हाँ उसके कस्टमर्स भी करते, राइडर्स भी करते, ये बेटर वो बेटर। इंडिया में कंपेयर ना करो ना, तब तक किसी को अच्छा मिलता है, दिल को सुकून नहीं मिलता है। इसका बेटा देखो ये करता है, तू क्या करता है, मेरे पास ये है, तेरे पास क्या है।
हर एक चीज़ बोल दे ना एकदम कंपेयर में कर दे। मेरे को ज़बरदस्ती बजाज का ऑयल डालने लगा है, बीच में मोटूल का ऑयल डाला था, मुश्किल से 500 किलोमीटर में मेरे को निकालना पड़ा क्योंकि क्लच प्लेट के इशू की वजह से। लेकिन मैं क्या बताऊँ तुम्हें, जो मोटूल डालने के बाद जो गाड़ी का इंजन जो स्मूथ हुआ था ना यार, मैं तो तंग रह गया था। मैं बोला कि सर्विस सेंटर का कमाल है क्या, और सच में ऑयल का कमाल है, इतना डिफरेंस आ गया था। You people, yeah, it's आप हॉस्पिटल जाना पहले यार। एक छोड़ो सब, थोड़ा आप पहले हॉस्पिटल चलो, इधर बाजू में चलो भाई, चलो। अरे उंगली टूट गया भैया, उंगली टूट गया। अभी मैं जस्ट देखा, मैं सामने से जा रहा था। छोड़ो मैंने देखे, चलो आप मेरी बाजू में हल्का सिर्फ चमड़ी लगा है, वो तो पता भी नहीं, मैं सामने के लिए जा रहा था। टोपी चला गया साइड में से। ये भाई है। एक्चुअली ये इंसिडेंट ऐसा हुआ कि वो बंदा जो एफजेड पे था, लेफ्ट से ओवरटेक कर रहा था और ट्रक वाले ने बिना देखे लेफ्ट से उसको टच करके चला गया। तो वो बंदे की मिडल फिंगर 2 टुकड़े हो गई थी और बंदा ऐसे ही लेटा था बाइक पे, ने वो अपना वेट डाल के खड़ा था। तो सामने वाली लेन से एक वैगनआर में एक लेडी जा रही थी, उसने नोटिस किया कुछ तो डिफरेंस, तो उसने वहाँ पे यू टर्न लेके वो बंदे की हेल्प की। और उसके बाद ही वो बंदा ऐसे चुपचाप खड़ा था, इतना खून बह चुका था उसके बाइक पे, इतना खून बह चुका था उसकी बाइक पे, वो किसी को बोलने लायक उसकी हिम्मत बंदे की भाई, उंगली 2 टुकड़े हो गई थी फिर भी वो बंदा उधर ही खड़ा था। तो पीछे एक बाइकर था, उसने उसकी आके हेल्प की, उसकी उंगलियां बांध दी अपने रुमाल से।
अब वो लेडी ने उसे कार में लेके गया नज़दीकी साइन ग्लोबल हॉस्पिटल में, और अब भी FIR लिख दिए पुलिस वालों ने आके। होपफुली वो रिकवर हो जाए उसकी उंगली। वो ट्रक वाले ने ज़रा मुड़ के देखा नहीं कि क्या भाई बंदे को क्या हो गया है, कुछ हुआ है यार। चलो टल हो जाता है एक्सीडेंट, लेकिन ऐसा किसी को रास्ते पे छोड़ के मत चले जाओ यार। तुम्हारी ज़रा सी भूल या अपने आप को बचाने के चक्कर में उसकी लाइफ चले जा सकती है। लिटरली कितना खून बह गया था पूरी बाइक पे। मैं भी ऑपोजिट लेन से देखा, कुछ तो ऐसा गड़बड़ लगा करके। अच्छा है लेकिन हेल्पिंग इतने हेल्पिंग लोग मिले नसीब से। यही हाईवे पे रहता कुछ तो कोई मुड़ के देखता ना। अभी एक ऐसा बिजी दोस्त 2 guys who stopped there, अपने टाइम दिया, ऑफिस पे जा रहे थे, लेट हो गए थे उन लोग, फिर भी उन्होंने ये इसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट समझा। अब वो उसकी बाइक डिलीवर कर देंगे।